नदियाँ अपना पानी खुद नहीं पीती, पेड़ अपने फल खुद नहीं खाते, सूरज अपनी रोशनी खुद पर नहीं बिखेरता, और फूल अपनी खुशबू अपने लिए नहीं फैलाते। दूसरों के लिए जीना ही प्रकृति का नियम है। हम सभी इस दुनिया में एक दूसरे की मदद के लिए आए हैं, चाहे परिस्थितियाँ कितनी भी कठिन क्यों न हो। जीवन तभी सुंदर बनता है जब आप खुश हों, लेकिन यह सबसे बेहतरीन तब होता है जब आपकी वजह से कोई और खुश हो।